हाय एवरीवन। 100 से भी ज़्यादा कनेक्टर्स और लिंकिंग वर्ड्स जो आप अपने आइल्स राइटिंग टास्क 2 में यूज़ कर सकते हैं। लिस्टिंग एंड ऑर्डर, जब आपको कोई चीज़ ऑर्डरली वे में लिखनी होती है कि ये पहला, दूसरा, तीसरा, इस तरह से फर्स्टली द फर्स्ट पॉइंट इज़, सेकेंडली, थर्डली, फोर्थली, सेकेंड पॉइंट इज़, थर्ड पॉइंट इज़। जब लास्ट पॉइंट आता है तो हम इस तरह से लिख सकते हैं लास्टली, लास्ट बट नॉट लीस्ट या फाइनली। देन एडिंग मोर इन्फॉर्मेशन, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जब हम ऐड करते हैं उसके लिए एडिशनली, मोर ओवर, in addition, furthermore, also, as well as, besides this या besides that, what is more, not only but also. Opposite idea जहाँ पे हमको देना है conversely, however, alternatively, but, on the flip side, in comparison, on the contrary, in contrast या by contrast, on the other hand. Showing contrast, contrast show करने के लिए even though, whereas, although, rather, instead of, otherwise, despite, notwithstanding, nevertheless, unlike, nonetheless. Switching to new point, जब आपने नया point देना है, पुराना point जब आप ख़त्म करते हो उसके बाद with regard to या with reference to, as far as, dash is concerned, shifting to another viewpoint या shifting to other viewpoint या shifting to second या third viewpoint. Turning to another viewpoint, moving to another viewpoint या now. Giving your opinion, अपना opinion देने के लिए as far as my viewpoint is concerned, according to my way of thinking, from my standpoint, from my point of view, on personal grounds, according to my belief, from my perspective, it seems to me, I admit, in my opinion, I believe, I think, I conquer. For giving examples, जब हम examples देते हैं, for example, namely, in other words, in this case, for instance, such as, to exemplify, to illustrate. As follows, according to experts, as revealed by, one clear example is research conducted in, यहाँ पे year आ जाएगा by, किसके द्वारा की गई, तो आप इस तरह से भी एग्जांपल दे सकते हो, किसी भी ईयर में किसी भी तरह की कोई रिसर्च हुई है उसके बारे में। हाईलाइटिंग एंड एम्फसाइजिंग, किसी चीज़ पे स्ट्रेस देना हो, किसी चीज़ को हाईलाइट करना हो तो उसके लिए पर्टिकुलरली, ऑब्वियसली, एडमिटेडली, मेनली, स्पेसिफिकली, अनडाउटेडली, स्पेशली, क्लियरली, इन पर्टिकुलर। टेलिंग द ऑब्वियस, अब जो चीज़ हम कहते हैं कि ये तो नेचुरल है, ऑब्वियस है, होता ही है, उसके लिए ऑब्वियसली, नो डाउट, ऑफ कोर्स, नेचुरली, आफ्टर ऑल, श्योरली, एज कैन बी एक्सपेक्टेड। सिमिलैरिटी, जहाँ पे आपको सिमिलर चीज़ें शो करनी हो, एक जैसी, लाइक ये एक तरह की ही चीज़ बतानी हो, कॉरस्पॉन्डिंगली, इन द सेम वे, इसी तरीके से ये चीज़ भी होती है, इक्वली, लाइक, लाइकवाइज, सिमिलरली। रिजल्ट्स और कॉन्सिक्वेंसेस, जहाँ पे आपको किसी चीज़ का रिज़ल्ट बताना हो, नतीजा बताना हो, एज अ रिज़ल्ट या एज अ कॉन्सिक्वेंस, फॉर दिस रीज़न या फॉर दैट रीज़न, बिकॉज ऑफ दिस या बिकॉज ऑफ दैट, कॉन्सिक्वेंटली, अर्गो, देयरफॉर, देयरबाय, हैंस, थैंस, दस। फॉर जनरल व्यू पॉइंट, जहाँ पे आपको एक जनरल सा व्यू पॉइंट देना हो, कुछ जनरल चीज़ बतानी हो, इन जनरल, जनरली ऐसा होता है, एज अ रूल, इन मोस्ट केसेस, यूजली, आमतौर पर, ऑन द होल। फॉर गिविंग रीज़न, जहाँ पे आपको रीज़न देना हो, बाय कॉज ऑफ, एज, सिंस, बाय रीज़न ऑफ, बिकॉज, बाय वर्च्यू ऑफ, ड्यू टू, ओइंग टू। फॉर कंक्लूजन, अब जहाँ पे आपको ऐसे कंक्लूड करना है उसको स्टार्ट करने के लिए कनेक्टर्स, टू रीटरेट, टू कंक्लूड, इन द एपिलॉग, in conclusion, to recapitulate, to sum up, to summarize, weighing up all considerations. I hope आपको वीडियो informative लगा होगा. Like, share and subscribe my channel for such more material on IELTS and English. Thank you.